दो ट्रेन, दो मंजिलें, एक मौका। सभी यात्रियों का जन्म के इस स्टेशन पर हार्दिक स्वागत है। जन्म से मृत्यु स्टेशन तक का सफर तय करने के लिए सामने खड़ी दो ट्रेनों में से कोई एक ट्रेन चुनें। दोनों ट्रेनों के मार्ग अलग अलग होते हुए भी अत्यंत रोमांचक तथा उपदेशकारी हैं। कृपया चलती ट्रेन से ना उतरें। प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे खड़ी हुई 8:55 की ट्रेन 420 डाउन जन्म दुरुपयोग एक्सप्रेस थोड़ी ही देर में रवाना होगी। प्लेटफॉर्म नंबर 2 पर खड़ी हुई 9:05 की ट्रेन 108 अप जन्म शुद्धि एक्सप्रेस थोड़ी ही देर में रवाना होगी। दोनों गाड़ियां स्कूल तथा कॉलेज से होते हुए विविध स्थानों से गुजरकर अपने निर्धारित स्थानों पर पहुंचेंगी। जन्म दुरुपयोग एक्सप्रेस में यात्रा करने वाले सभी यात्रियों को शुभ यात्रा। कॉलेज से होकर गलत संघ का मार्ग लेते हुए जन्म दुरुपयोग एक्सप्रेस में आए हुए सभी यात्रियों का मैड लैब्स स्टेशन पर स्वागत है। Everybody in the house, put your body in motion, rock your mind, rock your senses, come on, do some action. Let's come together and increase the passion. Heaven or hell, there is no reaction. Come join the fun. Welcome to Mad Lab Station. Mad Lab! Gadha bana de. Hello, Shankar. My name is Modern Propaganda. Welcome to my world. Do you know who this old man is, Shankar? He is my father, a complete loser. This is me, Shankar. I am rich, handsome, famous, and successful. Don't you want to be a part of my world? Don't you want to be a boss, a winner, the hero? Then let me tell you my secret. It is money, Shankar, money. Money is my secret. Money is the key to my world of supreme glory and is the key to my world of supreme glamour and enjoyment. All you need is money, Shankar, and the world is in your hands. And all your desires will be satisfied, Shankar. What do you want in life? Don't you want this? And what will you do with all this money? Big houses, beautiful bungalows, and so much more. And of course, you must have nice, fast, sleek and slender cars. And there is so much to satisfy your tongue. The cow, the chicken, slay them all and eat them for your satisfaction. And if you are tired at the end of the day, we have a lot of intoxication. We have drinks and we have smoking for you. A totally new world and many girlfriends also. And there are many easy ways of making money. Gambling, Shankar. Welcome to my world. Eat, beg, borrow, steal or kill. Forget the culture, forget the world, forget everybody. You must enjoy. Don't you want to join me? कॉलेज से अच्छे संघ का मार्ग लेते हुए जन्मशुद्धि एक्सप्रेस डिवाइन जंक्शन पर आ रही है। आप सभी यात्रियों का स्वागत है।
इस जंक्शन पे हम आपको जीवन की वास्तविक सफलता का रहस्य बताएंगे। माई लाइफ इज नॉट अबाउट एक्सटर्नल ग्लैमर बट अबाउट इंटरनल ब्यूटी। We are not this temporary body which is sometimes happy and sometimes sad. We are the eternal, blissful spirit soul. And the happiness of the soul is fully obtained only in connection with God. The secret of success of my life is a God-centered life. Money, cars, big houses, beautiful women, influence, power and prestige, you can try them all, but they can never satisfy your heart, your soul. My poor old friend told me, I was dying. First, I was dying to finish school and start college. And then I was dying to finish college and start working. Then I was dying to marry and have children. And then I was dying to retire. And now I am dying. And suddenly I realize I forgot to live. We all have so many desires, ambitions, goals and plans. And if we want real satisfaction, then all we have to do is simply dovetail them, connect them to the Lord. Chhodna nahi, bas jodna. And this will satisfy your heart unlimitedly. You can have big, beautiful houses and have an altar for the Lord, where your family and neighbors can come together for prayer. You can have wonderful programs for friends and relatives and sing and dance and relish the Lord's prasadam feast. You can cook thousands of dishes and offer it all to the Lord. The Lord has so kindly provided a variety of fruits and vegetables. We don't have to kill the poor animals who are God's children also. Eat healthy, eat sin-free. Painting, music, poetry, literature, adventure, you can have it all in connection with the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna. And you will have happiness in this life and in the next. Thousands have lived and thousands will live thus and achieve the ultimate success of life. A life without Krishna is like nectar in the beginning, but poison in the end. But a God-centered life may seem like poison in the beginning, but it is unlimited nectar in the end. Do not hanker for the broken pieces of glass of this world, when you can have the diamonds of Krishna's kingdom. You have a choice now. Decide today. Do not lose this opportunity. थिएटर जंक्शन में थियरी का अभ्यास करने के पश्चात हम आपका प्रैक्टिकल के लिए पब स्टेशन पर स्वागत करते हैं। यहाँ हम आप ही के पैसे लेकर आप ही के कान, आंख और शरीर का बैंड बजाएंगे। डिवाइन स्टेशन में आध्यात्मिक ज्ञान की जानकारी प्राप्त करने के पश्चात हम आपको वास्तविक आनंद का अनुभव हमारे कीर्तन स्टेशन में कराएंगे।
पॉप स्टेशन के बाद आपकी इंद्रियां जरूर बेलगाम हो गई होंगी, अतः हम आपका बेलगाम स्टेशन पर स्वागत करते हैं। ए, चल रे रामू, चल निकल चिकन। अरे ठीक से पकड़, अंदर ला, चल चल चल, काटना शुरू करो उधर। हाँ चलो चलो, ये जल्दी कस्टमर खड़े उधर, काटो काटो काटो। अरे ठीक से काट उसको, दे इधर चाकू, दे इधर। ए, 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 जल्दी कर जल्दी कर जल्दी कर, कस्टमर आ गए कस्टमर आ गए। आइए आइए आइए, KFG मीट शॉप में आपके लिए खास तले हुए खेकड़े, पीसा हुआ भेजा, आग में भुना हुआ खरगोश, उबला हुआ बकरा, बंदर के खून का गरम सूप, और आज की स्पेशलिटी में आपके लिए हम लेकर आए हैं मासूम गाय का नरम मांस। तो बताओ क्या काटूं? आइए मिस्टर चैक, रेस कोर्स में आपका स्वागत है। पिछले हफ्ते आप घोड़े की रेस में बहुत बड़ी रकम हार गए, तो क्या आप आज भी खेलना चाहेंगे? जॉनी, मैं हिंदुस्तान में पैदा हुआ पर मैं इंग्लैंड गया, मैंने दृढ़ निश्चय सीखा, यू अंडरस्टैंड। मैं गारंटी देता हूँ कि इस बार हार मेरी नहीं होगी। जॉनी, मेरा दाव घोड़ा नंबर 3 पे लगाओ। आज का जैकपॉट 3 करोड़ रुपए का है, देखते हैं आज का लकी विजेता कौन होगा। ऑन योर मार्क्स सेट, और ये निकले 5 घोड़े बिजली की तेजी से। बॉब, तुम्हें क्या लगता है? माइक, आज की रेस बहुत ही रोमांचक होने वाली है। बॉब, मैं तुमसे पूरी तरह सहमत हूँ, पर ये क्या, ये देखो घोड़ा नंबर 3 आगे निकल गया है। लेकिन माइक, तुम घोड़े नंबर 1 को मत भूलो, वो देखो दाहिनी ओर से तेजी से आगे निकल रहा है, घोड़े नंबर 3 को टक्कर देने के लिए पूरी तरह तैयार। बॉब, ये तो तय है कि जीत इन्हीं दोनों घोड़ों में से किसी एक की होगी, बाकी घोड़े तो काफी पीछे रह गए हैं। वाह, क्या कमाल की टक्कर है। वो देखो माइक, घोड़ा नंबर 3 आगे निकल गया। हाँ बॉब, अब तो ऐसा लगता है कि इस तूफान की तेजी से दौड़ने वाले घोड़े को कोई नहीं रोक सकता। देखो माइक, घोड़ा नंबर 3 बिल्कुल फिनिशिंग लाइन के नजदीक। लेकिन ये क्या माइक, क्या तुम भी वही देख रहे हो जो मैं देख रहा हूँ? हाँ बॉब, वो देखो घोड़ा नंबर 1 बिल्कुल घोड़े नंबर 3 के बगल में। पर माइक, घोड़ा नंबर 3 फिर भी 2 कदम आगे है। बॉब, फिनिशिंग लाइन के बिल्कुल नजदीक। और ये क्या, घोड़ा नंबर 1 जीत गया। जिसने भी अपना दाव घोड़े नंबर 3 पर लगाया होगा वो तो बिल्कुल बर्बाद हो चुका होगा। नहीं, वेलकम टू इंटॉक्सिका। यहाँ पर आपको सभी प्रकार के नशीले पदार्थ मिलेंगे, जैसे कि फेफड़ों को पूर्णतया नष्ट करने वाले हाई क्वालिटी सिगरेट्स, सिगार और विविध प्रकार के हुक्के। इसके साथ आपको मिलेंगे लिवर सड़ाने के लिए देशी विदेशी शराब, जैसे कि किलफिशर, सैड पाइपर और जॉनी फेंटर। कीर्तन नगर से आने वाली जन्मशुद्धि एक्सप्रेस के यात्रियों का सिटी ऑफ प्रिंसिपल्स उर्फ धर्मपुर में हम आपका स्वागत करते हैं। यह शहर 4 मीनारों के लिए अत्यंत प्रसिद्ध है। हमारे लोकल गाइड इसके बारे में आपको अधिक जानकारी देंगे। आपके सामने है धर्म के 4 स्तंभ। जब जीव भगवान को भूलकर स्वतंत्र होकर भोग करने का प्रयास करता है, तब वह अनेक दुखों और क्लेशों से पीड़ित हो जाता है। इन सब से मुक्त होने के लिए उसे भगवान की शरण लेनी चाहिए, और इसके लिए
उसे धर्म के चार स्तंभों का आश्रय लेना चाहिए। यह चार स्तंभ हैं दया, तपस्या, सत्यम और शौचम। धर्म के चार स्तंभों को बनाए रखने के लिए हमें चार नियमों का पालन करना चाहिए, और वह चार नियम हैं मांसाहार न करना, मद्यपान न करना, जुआ न खेलना और अवैध संग न करना। मांसाहार करने से दया और कृपा की भावना केवल पशु के प्रति ही नहीं परंतु अन्य मानवों के प्रति भी कम हो जाती है। मद्यपान और जुआ दोनों ही मनुष्य को अंधा बना देते हैं। मनुष्य इन गिरी हुई क्रियाओं का शिकार बन जाता है। गर्भपात यह गैर जिम्मेदारी का सबसे भयानक परिणाम है। इसका कारण मनुष्य की अनियंत्रित इंद्रियां हैं। बेलगाम स्टेशन से आने वाली जन्म दुरुपयोग एक्सप्रेस के सभी यात्रियों का हम रोगेश्वर जंक्शन पर स्वागत करते हैं। सुख की खोज में आप सभी ने अपनी इंद्रियां तोड़ फोड़ ली है, अतः हम आपको विविध प्रकार के रोग मुफ्त में बांटेंगे। बोलो टाइफाइड गरम, ठंडा मलेरिया, टाइफाइड गरम, ठंडा मलेरिया, बोलो ठंडा मलेरिया, इंस्टेंट कैंसर, इंस्टेंट कैंसर, इंस्टेंट कैंसर, बोलो ठंडा मलेरिया, बोलो ठंडा मलेरिया, बीपी टीबी, बोलो भाभी बीपी के टीबी। धर्मपुर में चार नियमों का पालन करने के बाद एक व्यक्ति का शरीर तो शुद्ध हो ही जाता है, परंतु भगवान की शरण लेने के हेतु से वह अपने मन के शुद्धिकरण पर भी ध्यान देता है, और इस कार्य के लिए इस कलयुग में एकमात्र सर्वश्रेष्ठ उपाय है हरे कृष्ण महामंत्र। हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, कृष्ण कृष्ण, हरे हरे, हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। हरे कृष्ण, कृष्ण कृष्ण, हरे हरे, हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। हरे कृष्ण, कृष्ण कृष्ण, हरे हरे, हरे राम, हरे राम, राम राम, हरे हरे। सुंदर सुंदर रोगों से सजे हुए सभी यात्रियों का हम अताश नगर में स्वागत करते हैं। यहाँ हम आपकी मायूसी का साथ इस गजल के द्वारा देंगे। शराब पिया मेरा पाप का घड़ा है अब पूरी तरह भर गया। अब मैं हूँ 60 साल का हो गया हूँ बूढ़ा,
जोग के कारण सहन कर रहा हूँ अनेक पीड़ा, क्योंकि मैंने जवानी में कितनी हट कितनी हट। मैं तुम्हारा मारा फिरता रहा, मत बनाओ अपना जीवन नरक। अब तो जागो और चुनो तुम सही सच्चा मार्ग, मेरा आपको सबको एक ही संदेश, पालन करो तुम शास्त्रों में दिए हुए आदेश, सदा करो हरि नाम का जाप, मिट जाएगा आपका हर एक पाप। यही है जीवन का सार, और जाप से ही होगा अपना कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। होशियार, यह आपका आखिरी स्टॉप है, यहां से मानव शरीर आगे नहीं जाएगा। आज आपके जीवन के सारे कर्मों का हिसाब किताब होगा। सभी निराश और डरे हुए यात्रियों को आदेश है कि यहाँ मृत्यु के घाट चुपचाप उतर जाए। यहाँ स्टेशन पर हमारे प्यारे यमदूत आपका बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। आपको इसके पश्चात नर्क में ले जाएंगे। भगवत नाम का जप करते हुए सभी यात्रियों का हम आनंदपुर में स्वागत करते हैं। जन्म स्टेशन से लेकर मृत्यु स्टेशन तक का सफर आपने जन्म शुद्धि एक्सप्रेस में किया है, जिसके कारण आप पूर्णतया शुद्ध हो चुके हो और इसी कारण आप असली आनंद का अनुभव कर रहे हो। एक खास व्यक्ति आपसे मिलने के लिए आतुर है, अतः उन्होंने आपके लिए एक खास वाहन भेजा है। मनुष्य जन्म अत्यंत दुर्लभ है, अतः हमें हर क्षण सावधानी से व्यतीत करना चाहिए, क्योंकि हजारों स्वर्ण मुद्राएं देने के बाद भी मृत्यु के समय हम एक क्षण भी बढ़ा नहीं सकते। अपना पूरा जीवन इंसान सुख की खोज में व्यतीत कर देता है। वह यह सोचता है कि वह यह भौतिक शरीर है, अतः वह भौतिक चीजों में सुख ढूंढने की कोशिश करता है, परंतु उसे यह जानना चाहिए कि वह यह शरीर नहीं है, वह आत्मा है। अतः उसे सुख की प्राप्ति भगवत भक्ति से ही होगी। हम सभी को भी अपने जीवन में यह चुनने का अवसर मिलता है कि हमें जीवन शुद्धि एक्सप्रेस या जीवन दुरुपयोग एक्सप्रेस में बैठना है, और हमारे इसी चुनाव से हमारा गंतव्य निर्धारित होता है। तो आप ही चुनिए आपको कौन सी ट्रेन में बैठना है। गना गना
या मातृ मंगलमिदानि यथा प्रकाशम्।